slowly, not when you hold me. आई एम बैक विथ माई न्यू वीडियो। इस वीडियो में मैं अनबॉक्स करने वाला हूँ मी बैंड 2। फाइनली मुझे मिल गया, मेरे घर मेरे पापा मम्मी मान के लेने के लिए मैं ले लिया हूँ। और जैसे कि आप देख सकते हैं ये ऐसा दिखेगा। लिखा है यहाँ पर मी बैंड 2 HRX एडिशन। HRX एडिशन मतलब ऋतिक रोशन जी का जो है उसका है ये। तो बॉक्स तो बहुत अच्छा बनाया है, वाइट में है, इस साइड मी लिखा हुआ है, यहाँ लिखा है वही MI बैंड मी बैंड जो भी कहते हैं इसको HRX एडिशन। और पीछे में आप देख सकते हैं स्पेसिफिकेशंस दिया है, कहाँ बना है, मेड इन चाइना है। स्पेसिफिकेशन मैं आपको तो पढ़ के बताता हूँ। मी बैंड HRX एडिशन, प्रोडक्ट नेम मी बैंड 2i, क्वांटिटी 1, वाटर रेजिस्टेंट IP67, कलर ब्लैक है, बैटरी कैपेसिटी 70 mAh, MRP 1799। ऐसा नहीं, आपको 1299 में मिलेगा, मतलब अराउंड 1300 मिलेगा। कहीं से भी अमेजोन, फ्लिपकार्ट या MI स्टोर कहीं से मंगाएगा सेम रेट मिलेगा। उसके बाद है कनेक्शन टाइप ब्लूटूथ 4.0 BLE ये है। और कंटेंट मतलब बॉक्स के अंदर क्या क्या है वो बता रहा हूँ मैं आपको। कंटेंट है मी बैंड सेंसर, स्ट्रैप, चार्जिंग केबल एंड यूजर गाइड। डिवाइस रिक्वायरमेंट ये इंपॉर्टेंट है, कंपैटिबल विद ऑल Xiaomi फोन। Xiaomi फोन जैसे कि मेरा Xiaomi Redmi 4 है वो हो गया। उसके बाद नहीं, और एनी अदर डिवाइस विद एंड्रॉयड वर्जन 4.4 एंड अबव, मतलब 4.4 के ऊपर जितने सब में चलेगा। और सबसे बड़ी बात, ये iPhone 4S के ऊपर जितने भी है, iPhone 4S, iPhone 5, iPhone 5C जितने सब में चलेगा। iOS 7 और लेटेस्ट वर्जन सब में चलेगा। तो चलो इसे खोलते हैं। बॉक्स को ओपन करते ही क्या दिखता है हमें, ये है MI बैंड सेंसर। ये आपको बताने वाला है टाइम, स्टेप्स और डिस्टेंस कितना आपने चला है, ये बताने वाला है ये छोटा सा स्क्रीन। तो फिर इसको अपन खोलते से अपन देखते हैं बैंड, एक ब्लैक कलर का बैंड इधर रखते हैं। फिर एक और देखा जाए तो यूज़र गाइड है, यूज़र गाइड। फिर इसको निकालना है अपने को, यहाँ से निकालेंगे। उसके बाद यहाँ आपको होल दिखेगा, होल में इसका रखा है चार्जर। चार्जर कुछ नहीं, आपको इधर पे इस चीज़ को इधर ऐसे लगाना है पॉइंट पे, और इसको कहीं मतलब जैसे कंप्यूटर, लैपटॉप या आप जो नॉर्मल चार्जिंग करते हैं उसमें चार्जिंग के लिए लगाना है। इसी साइड रखता हूँ मैं। तो फिर अभी सबसे पहले बात करते हैं बैंड की क्वालिटी। क्वालिटी तो बहुत अच्छी है, सर ड्यूरेबिलिटी अच्छी इसकी, इजी ओपन है और इजी ओपन कर सकते हैं। इसकी ओपनिंग वाले में लिखा है HRX, ऋतिक रोशन जी का जो रखा है। इसे भी फिर मैं साइड रखता हूँ। फिर अपन इस मेन चीज़ को खोलते हैं, सेंसर जो है उसको प्रेस करके निकालना है। और फिर ये छोटा सा डिवाइस आपके स्टेप्स कितने चले हैं, आपने कितने डिस्टेंस चला है वो बताएगा आपको। इसका असली में भी आपको कनेक्ट करना पड़ेगा अपने फ़ोन से, Xiaomi फ़ोन या कोई भी आपके एंड्रॉइड डिवाइस से कनेक्ट करना पड़ेगा। चार्जिंग लैब कुछ नहीं, ये ऐसे दिया हुआ है, इसमें आपको ऐसे सिंपल से पुट करना है, एकदम से फिक्स बैठ है। और फिर इसको चार्जिंग लगाना है, सिंपल है। इसको भी निकाल के मैं भी बाहर रखता हूँ। यूज़र गाइड है, लिखा है MI जैसा आपका है। फिर उसके बाद इसको खोलता हूँ तो फिर फर्स्ट में दिया है असेंबल एंड वियर MI बैंड। फर्स्ट आपको पहनना है बता रहा है, और MI फिट ऐप आपको निकालना पड़ेगा, जैसे कि QR कोड के स्कैन करके कर सकते हैं। और अगर आपको प्ले स्टोर से निकालना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, वहाँ से भी निकाल सकते हैं। फिर जाते हैं अपन नेक्स्ट पेज में। नेक्स्ट पेज में बताता है कि आपको बैंड पहनना है, फिर अपने फ़ोन से आपको ऐप निकालना पड़ेगा। मैं अभी वीडियो के आगे मैं आपको दिखाऊंगा। उसके बाद आपको प्रेस करना है बटन को, जो इंस्ट्रक्शन देगा करना है। और देखिए यूज़ योर MI बैंड, जैसे कि आपको दिखा रहा है टाइम, स्टेप्स और डिस्टेंस, ये 3 चीज़ आपको बताएगा। फिर चार्जिंग जैसे मैंने आपको दिखाया वैसे चार्ज करना है, दिखाएगा। बैटरी देखिए लो है, चार्जिंग फुल चार्ज दिखाएगा आपको। फिर उसके बाद वारंटी, टेक्निकल स्पेक्स, सेफ्टी नोटिस, बिल्ट इन बैटरी और सब है, वारंटी सब दिया हुआ है। स्लिम बना चाइना में, मेड इन चाइना है, और ये इंडिया में आता है।
तो फिर और कुछ नहीं, मैं आपको बताता हूँ इसको लगाना कैसे है। इस बैंड में कुछ नहीं करना, आप इसको निकालना है, नीचे से डालना है, ऊपर से डालेंगे तो नहीं डालेगा, टाइट है ये। अभी ये चालू है थोड़ा सा, पर इसमें बैटरी नहीं, मेरे को चार्ज करना है, जैसे कि स्टेप्स बता रहे 144, ये रियल नहीं, मेरे को डालना है अभी चार्जिंग पे। फिर इसको मैं ऐसे आपको इधर से इसको पीछे से डालना है, मैं इसको ये डालता हूँ, अभी ऊपर से डालना पड़ेगा, नहीं डाल रहा है, जैसे कि एक बार में डल गया, ये देखिए फिक्स बैठ गया है, गिरेगा नहीं। यहाँ लिखा है मी, ये देखिए, बस आपको बटन दबाना है, ये स्टेप्स बता रहा है, ये देखिए टाइम बता रहा है 4:10, जबकि गलत है अभी। तो ये है बस अभी इसके लिए। अब मैं आपको बताता हूँ इसको आपके डिवाइस से कनेक्ट कैसे करना है।